नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम 3 HP सबमर्सिबल स्टार्टर पैनल बोर्ड का कंप्लीट वायरिंग करने वाले हैं। स्टार्टर पैनल बोर्ड बनाने के लिए हमें कुछ इलेक्ट्रिक इक्विपमेंट की आवश्यकता पड़ती है, जो इस प्रकार है। 3 फेज एनर्जी मीटर, 3 किट फ्यूज, 3 फेज MCB, 3 फेज कैपेसिटर, वोल्ट मीटर, एम्प मीटर, 3 इंडिकेटर लैंप, ड्यूल मोटर स्टार्टर और ऑटो स्विच। इस स्टार्टर पैनल बोर्ड के इस्तेमाल 3 HP से 5 HP तक के सबमर्सिबल मोटर को स्टार्ट करने के लिए यूज कर सकते हैं। दोस्तों, इसका वायरिंग करना बहुत ही आसान होता है। सबसे पहले हम इस एनर्जी मीटर के R, Y और B फेज को इन तीनों फ्यूज के इस साइड कनेक्ट करते हैं और इस दूसरे साइड से इन तीनों फेज को इस कैपेसिटर से कनेक्ट करते हैं और यहीं से इस MCB में इन तीनों फेज को इनपुट कर देते हैं। अब इस MCB के आउटपुट से R फेज लेकर इस वोल्ट मीटर के किसी भी एक पॉइंट से कनेक्ट करते हैं और इस दूसरे पॉइंट पर Y फेज को कनेक्ट कर देते हैं। अब इस वोल्ट मीटर के R फेज को इस एम्प मीटर के इस पॉइंट पर इन करते हैं और इस दूसरे पॉइंट से आउट करके इस इंडिकेटर के एक पॉइंट पर कनेक्ट करते हैं, क्योंकि एम्प मीटर सिंगल फेज पर वर्क करता है। अब इस इंडिकेटर में हमें इस प्रकार वायरिंग करना है कि इस इंडिकेटर को जलाने के लिए हमें न्यूट्रल की आवश्यकता ना पड़े। इसके लिए हमें इन तीनों इंडिकेटर के एक एक पॉइंट पर R, Y और B फेज को इनपुट करते हैं और इस बचे हुए एक एक पॉइंट को कॉमन कर देते हैं। अब इन तीनों फेज को इस ड्यूल स्टार्टर में इनपुट कर देते हैं। इस स्टार्टर में हमें ऑटो स्विच को भी कनेक्ट करना है। इसके लिए हम इन तीनों फेज को ऑटो स्विच के R, Y और B पॉइंट पर कनेक्ट कर देते हैं। अब इस NC पुश बटन के इस पॉइंट से एक वायर लेकर ऑटो स्विच के एंड पॉइंट पर कनेक्ट करते हैं और इस कॉइल के इस पॉइंट से वायर लेकर B पॉइंट पर कनेक्ट करते हैं। इससे पहले इस NC और इस कॉइल में लगे इस वायर को निकाल देते हैं, तभी ये ऑटो स्विच वर्क करेगा। अब इस NO स्विच के इस पॉइंट से वायर कनेक्ट कर इस S1 पॉइंट पर कनेक्ट करते हैं और इस दूसरे पॉइंट को S2 पर कनेक्ट करते हैं। इस प्रकार स्टार्टर मेन पैनल बोर्ड का वायरिंग कंप्लीट होता है।